तो दोस्तों बता दे रहे हैं खेसारी लाल यादव लेने वाला है एक नया कार। जो कार भोजपुरी में किसी भी कलाकार के पास नहीं है, से कार खेसारी लाल यादव लेने वाला है। उस कार के आज इंटरव्यू ले रहा है, रिव्यू ले रहा है। कार कैसा है? खेसारी लाल यादव बहुत चढ़ा है, फॉर्च्यूनर पर चढ़ा है, डिफेंडर पर चढ़ा है। भोजपुरी में एक नया कार लेने वाला है खेसारी लाल यादव। बहुत रुपया दाम है, बहुत रुपया। एक कार भोजपुरी में किसी के पास नहीं है। वो कार लेने वाला है अपना भाई खेसारी लाल यादव, जो लग्जरी कार है। जो क्या बताएं कार के बारे में, जितने बताएं उतने कम है। चलिए आप लोग को बता दे रहे हैं, भोजपुरी में जो काम कोई नहीं कर रहा वो काम अपना भाई कर रहा है। खेसारी भाई, खेसारी लाल यादव, सबका बेटा भाई, वो काम कर रहा है। चलिए खेसारी लाल के यादव से एक खबर सुनना चाहते हैं और जानना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करना ना भूलिएगा। जय हिंद, जय भारत।